इस दिवाली मिठाई थोड़ी कम लेके आना, मगर बच्चों को पटाखे ज्यादा दिलाना और सिखाना कि दिवाली के दिन प्रभु श्री राम रावण पर विजय पाकर अयोध्या आए थे। और पटाखों की आवाज कोसों कोसों दूर तक सुनाई देनी चाहिए। प्रदूषण की चिंता 31 दिसंबर और 1 जनवरी को करेंगे। जय श्री राम। नमस्कार, आप सभी लोगों का स्वागत है अपने YouTube चैनल बाप बोलते पर। तो कैसे हैं आप सब लोग? आशा करते हैं कि आप सब बढ़िया होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। वो वाला थोड़ा थ्योरेटिकल है, कॉर्पोरेट वाले जो बोल रहे थे ना। अच्छा, काफी थ्योरेटिकल, इसलिए उसमें मैं नहीं जा रहा। अच्छा, तो वो एक तो उसमें ये जितना मिडिल क्लास है वो एंटी हो जाएगा कि हम प्राइवेटाइजेशन के खिलाफ हैं, कंपनियों के खिलाफ। वो मैं इसलिए मैं नहीं जा रहा। ओके, उस डिबेट में मैं पढ़ नहीं रहा था जानबूझ के, बाकी कुछ। और ये जो हाशिए पर जो 80% समाज है, इसमें बोलेंगे, इसमें अब आ जाइए ना, उसको वो बैंक तो वही है असल में देश भर में। बिल्कुल। और ये भूल गया मैं, वो उसमें वो सब अगर हम उनके लिए कर रहे हैं। ये नहीं कहना चाहता कि ये सारे प्राइवेट वाले कर रहे हैं और कोई भी सरकार आ जाए प्राइवेट से कमीशन लेकर, तो हम पूरे प्राइवेट सेक्टर को नकार देंगे। वो मिडिल क्लास बहुत क्रांतिकारी, बहुत ही क्रांतिकारी हो गया। उसी को ज्यादा चला दीजिएगा। मैंने वो चलेगा। अरे वही हम तो मैंने भगत सिंह वाला हिस्सा जो है सही साला बड़ा रिएक्शन आएगा, बहुत रिएक्शन आएगा भगत सिंह वाले का। I'm from India. Since my childhood, I love Chacha. अहमदाबाद मैंने अहमदाबाद का विजिट किया हूँ। देखो गॉड गिफ्ट कर दे रहे माशाल्लाह भाई। ये हमारी बेटी की तरह तालियां। पाकिस्तान जिंदाबाद। जीतेगा तो जीतेगा, पाकिस्तान जीतेगा, जीतेगा तो जीतेगा, पाकिस्तान जीतेगा, इंडिया के सामने भी जीतेगा, पाकिस्तान जीतेगा। वेरी गुड, वेरी गुड। क्या हुआ तुम्हारे साथ में भाई? मेरा बच्चा 2 महीने का ऊपर छत पे लेटा हुआ था। ये बम फोड़ रहे थे, पत्थरबाजी फेंक रहे थे। पाकिस्तान, हमने इनसे बोला भाई बच्चा हमारा सो रहा है। पाकिस्तान क्या? पाकिस्तान जीतने की खुशी में बम फोड़ रहे थे ये। अच्छा, फिर तो मेरा बच्चा भी, इन्होंने पत्थर भी फेंके, मेरा बच्चा बच गया 2 महीने का, ऊपर छत पे लेटा हुआ था। मैंने इस बात का विरोध करा तो इन्होंने ईंटें फेंकना चालू कर दी और फायरिंग भी करी। अभी हम जब प्रवेश में आए हुए, हमारे लिए ना कोई पुलिस आई है, ना हमारे लिए कोई एम्बुलेंस आई है। हमें हिंदू होने की सजा मिल रही है। सीलमपुर के अंदर, सीलमपुर में हमारी छतों पे फायरिंग हुई है। अभी तक ना कोई पुलिस मौजूद है। इस वारदात को आधा घंटा हो चुका है, ना पुलिस किसी काम को करने को राजी है, ना कोई राजी है। हम बस यहाँ आए हैं, अपना खुद ही स्वयं बैटरी रिक्शा में बैठ के पूरा सर से लेकर खून नीचे तक पैरों में आ चुका है, लेकिन कोई सुनवाई नहीं। ऊपर से ईंट मारी गई है 3,
जिसमें से एक मेरे लगी है, यहाँ पर मेरे घूंसे मारे गए नाक पे और मेरी नाक अंदर से पूरी फूट चुकी है, जिसमें खून निकला लगातार, लेकिन ना कोई पुलिस है ना कोई कुछ है। अभी ब्रेक के बाद कुछ लोग नारा लगा रहे थे कि चौकीदार चोर है। मैं कहना चाहता हूं, हाँ चौकीदार ने चोरी की है, क्योंकि उन्होंने 9 करोड़ घर में स्वच्छ भारत अभियान के अंतर्गत उन्होंने 9 करोड़ लोगों के घर में टॉयलेट बांध कर गंदगी की चोरी की है। 3 करोड़ लोगों के घर में बिजली पहुंचाकर उनके घर से अंधेरों की चोरी की है। 7 करोड़ घर परिवारों में गैस योजना पहुंचाकर उन्होंने उनके घर से धुएं की चोरी की है, और साथ रॉबर्ट वाड्रा को ईडी के चक्कर लगवाकर उसके नींद की चोरी की है। और सुनो कांग्रेसियों, वो चाय बेचता है, सम्मान नहीं बेचता, स्वाभिमानी है, स्वाभिमान नहीं बेचता। अरे स्वार्थ के लिए वो खानदान नहीं बेचता, और हुजूर आपकी तरह वो हिंदुस्तान नहीं बेचता। क्या आपको पता है कि विश्व का वह कौन सा ग्रंथ है जिसे म्यूजिक या संगीत का आधार माना गया है? वैसे सामवेद संगीत संबंधित हैं, मगर आज वैज्ञानिक दृष्टिकोण से अगर कोई ग्रंथ उपलब्ध है तो वह भरत मुनि का नाट्य शास्त्र है, जिसे आधुनिक संगीत का आधार माना गया है। अब सवाल यह है कि इसकी रचना कब हुई? इसकी रचना भरत मुनि ने कनिष्क काल के दौरान की, लेकिन ज्यादातर विद्वानों का मानना है कि इसकी रचना 5वीं शताब्दी यानी गुप्त साम्राज्य के दौरान की गई। इस नाट्य शास्त्र में कुल 36 अध्याय हैं, जिसमें अंतिम के 28 से 33 अध्याय संगीत से संबंधित हैं। जिन अध्यायों में संगीत के यंत्रों, ताल, लय व भावों पर कुल मिलाकर 1648 श्लोक लिखे गए हैं। विश्व भर में संगीत के लिए नाट्य शास्त्र ही आधार है। दोस्तों, केरला के अनंत पद्मनाभ लेक टेम्पल के लेक में एक 70 साल का बाबिया नाम का मगरमच्छ रहता है। दोस्तों, आप लोगों को ये बात जानकर बहुत ज्यादा हैरानी होगी कि ये मगरमच्छ जब से पैदा हुआ है तब से लेकर आज तक इसने मांस का इतना सा तिनका तक नहीं खाया है। दरअसल जिस लेक में ये रहता है वहाँ पर सैकड़ों मछलियां रहती है, लेकिन फिर भी इसने मछलियों को इतना सा नुकसान तक नहीं पहुंचाया है। दरअसल जितने भी श्रद्धालु आते हैं अपने हाथों से गुड़ में चावल मिक्स करके इसे खिलाते बिना किसी सेफ्टी के, और विश्वास मानो आज तक एक इंसान को भी इतनी सी खरोच इस जानवर की वजह से नहीं पहुंची है। अब ये भगवान का चमत्कार नहीं तो क्या है? क्या इसे भी आप साइंस का हवाला देके नकार सकते हैं कि इतना बड़ा मांसाहारी जीव कैसे पिछले 70 सालों से केवल चावल और गुड़ खाकर बिल्कुल नॉर्मल तरीके से जी रहा है? सर, एक्चुअली ये था कि हम मैच देख रहे थे, तो हमने घर में ही 2 टीम्स डिवाइड कर ली थी और हम अपनी अपनी टीम्स को सपोर्ट कर रहे थे। बस, इसका ये कोई भी मतलब नहीं था कि मैं पाकिस्तान को सपोर्ट कर रही हूँ। तो किसी ने मुझे मैसेज किया, तो उस पर उन्होंने कहा कि आप पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहे हो, तो हंसी मजाक का ही मूड चल रहा था, तो और उन्होंने अपने मैसेज के आगे इमोजी डाले थे, तो मुझे लगा ये हंसी मजाक का मैसेज है, तो मैंने उनको येस कर दिया। पर इसका मतलब कहीं भी नहीं है कि मैं पाकिस्तान को सपोर्ट करती हूँ। मैं इंडियन हूँ, आई लव इंडिया, और मैं इंडिया से उतना ही प्यार करती हूँ जितना आप सभी लोग प्यार करते हैं। तो यहाँ मेरा ऐसा कोई मतलब नहीं था। और अगर आप किसी को भी ऐसा लगा हो, जो मैंने भी एहसास किया कि वो एक्चुअली गलत हो गया है, तो जैसे ही मैंने एहसास हुआ कि मैंने गलती कर ली है, तो मैंने रातों रात ही मैसेज वो स्टेटस डिलीट कर दिया, क्योंकि मुझे ऐसा लगा कि हाँ एक्चुअली शायद ये गलत वे में जा रहा है। तो मैंने उस स्टेटस को डिलीट कर दिया, और मैं आप सभी से माफी मांगना चाहती हूँ कि ऐसा मेरा कोई मतलब नहीं था, और किसी को ठेस पहुंची हो उसके लिए आई एम वेरी सॉरी। Puja is for what, Rahul? I have no idea. They wanted me to come, so I came. I have no idea. They wanted me to come, so I came. I have no idea. They wanted me to come, so I came. सवाल ये नहीं है कि आज भारत की हार पे हंस रहा है पाकिस्तान। अफसोस की बात यह है कि आज भारत के अंदर बस रहा है पाकिस्तान। देश की हार पे देश के अंदर से ही फटाके की आवाज आई तो कैसे मान लें हम और तुम भाई भाई। तो फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम।